ए भाई बचाओ हमको। वो सब बितना बचाएगा तुमको रे? हमारे पीछे काय पड़े ले भैया। रुकेगा तब ने। ए भाई बचाओ वो रे। सब अपने डर से भाग रहे हैं? हम लोग डर से नहीं भाग रहे हैं जरा। अब तो कहानी खत्म। वो किसको बोल रहे हैं? लगो ये हमनी के नहीं पहचानो। नहीं, अरे साला लगा तू हमरा नहीं पहचान रही है, बताइए तो नहीं क्या हम? अरे भाग रे। रुक, ये कहते हैं डैडी को। ठीक है, और डैडी को कहना कि केशव भैया आए थे ऑल इंडिया जानवर समाज के रिजेक्टेड अध्यक्ष। कौन अध्यक्ष प्रदेश? हम किसी को नहीं जानते। अरे तुम लोग नहीं, तुम्हारा डैडी जानेगा। तुम लोग का तो अभी जुमा 4 दिन होवे किया है अला यार इस दुनिया में। ओ तो आप अपना आदमी हैं। हम 2 पैर देख के डर गए थे भैया। हमको भी देख के लगा कि अपने आदमी है। वाह रे बाबू, पोटियाना शुरू कर दिया रे। नहीं भैया, जुतवा कितना में लिए भैया? अरे गिफ्ट क्या है बाबू, तू साला बहुत तेज